ये कहानी है एक जंगल की जहाँ टूनी चिड़िया अपनी बेटी चिंकी के साथ रहती थी। माँ, मुझे भूख लग रही है, कुछ खाने को दो ना माँ। टूनी चिड़िया जंगल चल पड़ती है कुछ खाने की तलाश में, इधर उधर भटकती है लेकिन उसे खाने को कुछ नहीं मिलता। आखिर थक हार कर एक दरख्त पर जा बैठती है जहाँ वो बहुत ही परेशान होती है और उदास होकर बैठ जाती है और बहुत से रोने लग आता है। और वो एक बक्सा देखती है और बक्सा ही लेकर घर चल जाती है क्योंकि उसे बेचकर हम कुछ खरीद लेंगे या कुछ खाने को मिल जाएगा, ये सोचकर वो घर ले जाती है टुनटुनी। और चिंकी उसे साफ़ करते हुए इसमें बहुत ही भूख लग रही है कहती है चिंकी, तो उसमें से ढेर सारा फल बाहर आ जाता है। बक्सा में जादुई फल बाहर आ जाते हैं, बहुत से फल आ जाते हैं जो वो खुश होकर खाने लगते हैं। इतना ज़्यादा फल अभी बच जाता है कि वो बाज़ार में बेच सकें, तो ये सोचकर वो खुश हो जाते हैं कि उन्हें कुछ मुनाफा हो जाएगा। और इस तरह वो बाज़ार जाती है ढेर सारा फल लेकर। बाज़ार में टूनी चिड़िया बेचने लगती है फल। फल ले लो फल, रसीले फल, मीठे मीठे फल हैं भाई बहनों, ये फल ज़रूर ले लें, बहुत ही ताज़ा है, बहुत ही मीठे फल है, मैं बहुत ही कम दाम में बेच रही हूँ। लोग ये सुनकर बहुत ख़रीदने लग जाते हैं, उसके फल वाकई में मीठे और रसीले होते हैं। इस तरह उसका गुजारा हो जाता है और वो बहुत सा पैसा कमा लेती है और एक अपने नए घर में शिफ्ट हो जाती है। इस तरह टूनी चिड़िया अपनी बेटी के साथ अपने बड़े से बंगले में बहुत ही अमीर ज़िंदगी गुजारती है।